और विक्रम इतने सालों बाद कैसा है? इतने टाइम बाद भी तू बिल्कुल भी नहीं बदला, हाँ? वैसे का वैसा ही है। अरे तेरा इंतजार जो कर रहा था मैं। अच्छा। हाँ। अच्छा वो सब छोड़, ये बता कि शादी की कि नहीं? हाँ कर ली। कर ली। अरे मुझे बताया भी नहीं। किससे की वैसे? अरे तू मिल चुका है उससे। मिल चुका हूँ? हाँ मैं? चल तुझे अभी मिलाता हूँ। चल। अरे मेरे को बताया भी नहीं यार। अरे चल देख, ये है मेरी लक्ष्मी। ये? हाँ। अरे लेकिन ये तो मशीन है। अरे नहीं भाई, ये मेरी पार्टनर है। हाँ? पार्टनर। चल तुझे पास से दिखाता हूँ। चल चल आई चल। हाँ विक्रम, इतने सालों में सब कुछ लक्ष्मी के दम पे बनाया। जो सोचा सब कर पाया। मान गए भाई। है ना? चल अभी घर चलते हैं। लक्ष्मी। ए क्या हुआ? अब क्या तेरी लक्ष्मी जी दरवाजा भी खोलेगी? हाँ? विक्रम भैया, कितना सुना है आपके बारे में। ये कौन है? ये है मेरी गृह लक्ष्मी। अरे कृपा हो लक्ष्मी जी की जिस पर, जीवन आशीर्वाद है उस पर। तू बिल्कुल भी नहीं बदला यार। चुने प्रगति की दिशाएं, चलो देश बनाए। टाटा हिटाची, चलो देश बनाए।